नमस्कार, चेतन टेक्निकल में आपका स्वागत है। मैं हूं चेतन। आज आप अनबॉक्सिंग करने वाले हैं OnePlus 3 का। तो आपको इस तरह का बॉक्स आपको मिल जाता है। तो इसके ऊपर नीचे कुछ नहीं, ऊपर आपका OnePlus 3 का लोगो दिखाई देगा। इसके नीचे कुछ इंफॉर्मेशन है, IMEI नंबर दिखाई देंगे, इधर 2 IMEI नंबर दिखाई देंगे क्योंकि ये डबल सिम कार्ड है और इसमें डबल 4G है। तो चलो इसको ओपन कर लेते हैं। तो ये है OnePlus 3। पूरे एल्यूमिनियम की बॉडी, हाथ में लेने में ये बहुत हल्का है, ज़्यादा इसका वेट भी नहीं है। तो इसको साइड में रखते हैं और क्या क्या है देखते हैं। यहाँ सिम रिजेक्टर मिल जाता है और यह क्विक स्टार्ट गाइड, ये यूजर गाइड, और शायद लगता है कुछ नहीं है। साइड में रख देते हैं। ये OnePlus 3 का लोगो। यहाँ बॉक्स में और आपको USB-C टाइप केबल मिल जाती है। इसकी क्वालिटी भी आपको अच्छी ही मिलेगी। और ये आपको मिलता है डैश चार्जर। तो इस पे हम आउटपुट देखेंगे। तो यहाँ के नाम दिखा है कि ये 4 एम्पियर इसका आउटपुट है। मतलब मेरे सैमसंग चार्जर से भी डबल सैमसंग चार्जर मेरा 2 एम्पियर का है और ये 4 एम्पियर। तो इसको साइड में रख देते हैं और बाकी बॉक्स में कुछ नहीं है। बॉक्स को साइड में कर देते हैं। तो ये OnePlus 3 एल्यूमिनियम, पूरे एल्यूमिनियम बॉडी है, मैट फिनिश। तो इसके टॉप में तो कुछ नहीं है। बॉटम में आपको इसको स्पीकर मिल जाएगा, USB-C टाइप पोर्ट मिल जाएगा, 3.5 जैक और ये माइक मिल जाएगा। तो इसके राइट साइड में आपको यहाँ पावर बटन और ये सिम ट्री मिल जाएगा। और यहाँ लेफ्ट साइड में ये OnePlus 3 का अलर्ट साइड मिल जाएगा और वॉल्यूम रॉकर। चलो इसको बूट कर देते हैं। OnePlus 1 का लोगो। वेलकम। यहाँ लैंग्वेज आपको मिल जाएगी। देखते कौन कौन सी लैंग्वेज है यहाँ। इंग्लिश है, हिंदी, और हिंदी भी है, मराठी भी है। ये बहुत अच्छी बात है। हम इंग्लिश सेलेक्ट करते हैं और नेक्स्ट। यहाँ इनपुट आएगा।
और हमारा सेटअप पूरा तरह कंप्लीट हो गया है। यहाँ नेवर सेटल का लोगो दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे छोटी छोटी लाइट दिखाई देती है आपको, यहाँ मेनू बटन और बैक बटन में। चलो हम पहले सेटिंग में जाते हैं। यहाँ भी कुछ अपडेट आ रहा है कि OnePlus ऑक्सीजन न्यू सिस्टम डिटेक्टेड, डाउनलोड नाउ। तो हम यहाँ लोड होने आते हैं। यहाँ दिखाई गया है कि 3.1 ऑक्सीजन वर्जन है, एंड्रॉयड 6.01 बेस है। तो इस तरह था ये OnePlus 3 का अनबॉक्सिंग। हम इसका पूरा डिटेल रिव्यू भी करने वाले हैं, वो आपको 1 या 2 दिन में मिल जाएगा। लेकिन आप पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, और पहले से सब्सक्राइब किया है तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अब बने रहे हमारे ऐसे साथ, क्योंकि अगले 2-3 दिन में उसके कैमरा रिव्यू, फुल रिव्यू, गेमिंग रिव्यू सब आने वाले हैं। तो हमारे चैनल देखने के लिए धन्यवाद।